साथियों, मुर्गी पालन में आपको मैं करोड़ों रुपए नहीं लेकिन लाखों रुपए कमाना सिखा दूंगा। जी हाँ साथियों, आप मुर्गी पालन से अपना परिवार चला सकते हो। जी हाँ, आपको करोड़पति नहीं बना सकता लेकिन लखपति जरूर बना सकता हूँ। तो मुर्गी पालन आप बहुत से वीडियो देखे होंगे। मेल फार्मिंग करते हैं, मुर्गी पालन करते हैं, देसी फार्मिंग करते हैं, सोनाली फार्मिंग करते हैं, पेपजी फार्मिंग करते हैं, बहुत से जो ब्रीड रहते हैं फार्मिंग में। लेकिन आज आपको बताने वाला हूँ साथियों कि फार्मिंग किया कैसे जाता है, वास्तविक फार्मिंग। और मैं बता दूं कि जितने भी जो न्यू